आइए अनबॉक्सिंग करते हैं SK Hynix का अमेजोन से लिया हुआ DDR3L रैम। एक तो बात है कि अमेजोन पैकेजिंग बहुत अच्छा करता है। मुझे फ्लिपकार्ट से अच्छा लगता है अमेजोन का पैकेजिंग। आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को कौन सा कंपनी का, फ्लिपकार्ट, मीशो, अमेजोन, मिंत्रा, इन सब में से किसका पैकेजिंग अच्छा लगता है। ये अभी बॉक्स के अंदर से निकला ये बबल वाला, तो इसको खोलते हैं। इसको लेकिन फोड़ने में बड़ी मजा आता है। चलिए इसको खोल के दिखा दें। ये रहा अपना SK Hynix का DDR3L रैम। देखिए कितना अच्छा से इसका बॉक्स में पैकेजिंग किया हुआ है। चलिए इसका स्टिकर हटा करके रैम को निकालते हैं। ये रहा अपना रैम, देखिए कैसे चमक रहा है, बिल्कुल फ्रेश रैम। चलिए अब इसको हम अपने लैपटॉप में लगा करके चेक करते हैं